आज मैं आपको बताने वाला हूँ जियो फोन 3 के बारे में पूरा डिटेल कि आखिर जियो फोन 3 आपको क्यों खरीदना है, कहाँ से खरीदना है, कैसे खरीदना है, कब खरीदना है। पूरा डिटेल आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा जियो फोन 3 के बारे में। तो पूरा डिटेल जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। चलिए शुरू करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए जरूर जानिए यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन को ताकि आप देख सकें मेरे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। बात करते हैं दोस्तों जियो फोन 3 का, तो बहुत ज़्यादा चर्चा है, बहुत ज़्यादा जहां भी देखिए आप यूट्यूब पे, गूगल पे बिल्कुल जियो फोन 3 ही छाया हुआ है। तो इसीलिए मैं सोचा जियो फोन 3 के बारे में एक वीडियो बनाऊं। यहाँ पे देख सकते हैं JioPhoneTrack.com की वेबसाइट पे एक पोस्ट यहाँ पे डाला है जिसपे यहाँ पे जियो फोन 3 के बारे में पूरा डिटेल दिया गया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको यहाँ पे लिंक दे दूंगा, या फिर आप गूगल पे जाके JioPhoneTrack.com टाइप करके यहाँ पे क्लिक करके डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। इस वेबसाइट पे आने के बाद आपको पूरा डिटेल सबसे पहले आपको जियो फोन 3 के बारे में मिलेगा, क्या क्या फीचर है, क्या क्या नहीं है, पूरा डिटेल में। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे में मिलेगा कि आखिर जियो फोन क्यों खरीदना चाहिए आपको जियो फोन 3। उसके बाद यहाँ पे मिलेगा जियो फोन 3 कहाँ से खरीदे, फिर आपको जियो फोन 3 कैसे खरीदे, फिर जियो फोन 3 कब खरीदना है। पूरा डिटेल यहाँ पे दिया गया है। तो इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप यहाँ से आके पूरा डिटेल इसके बारे में ले सकते हैं, कब खरीदना है, कैसे खरीदना है, पूरा डिटेल। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लाता रहूँ। अभी के लिए इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए और इंटरेस्टिंग टॉपिक।